हेलो फ्रेंड्स, मैं ट्यूटर श्याम। नमस्ते सभी को। मैं आज आपको स्टेथोस्कोप के बारे में बताऊंगा। स्टेथोस्कोप के पार्ट्स के नाम बताऊंगा और ये क्या काम आता है ये बताऊंगा। सबसे पहले आप सभी को नमस्कार। ये जो स्टेथोस्कोप है, इसके जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है, ये इसको कहते हैं अपन ईयर पीस। क्या कहते हैं? जो कान में अपन लगाकर किसी की धड़कन सुनने के लिए जो यूज़ करते हैं उसको कहते हैं अपन ईयर पीस। क्या कहते हैं? ईयर पीस। और ये जो पूरी नली होती है इसको कहते हैं अपन ट्यूब्यूल्स। क्या कहते हैं? ट्यूब्यूल्स। और ये जो लास्ट का जो भाग होता है इसको कहते हैं, ये जो आगे का जो भाग होता है इसको कहते हैं डायफ्राम कहते हैं। ठीक है। और इसको जो पीछे का जो भाग होता है इसको कहते हैं बेल। क्या कहते हैं? बेल। और इसको ऐसे बंद चालू करना पड़ता है। ठीक है। इसको घुमा के बंद चालू करना पड़ता है। साउंड आता है घुमाने के बाद में। अपन को दबा के देख लेने का साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। थैंक यू। ये पूरा हार्ट बीट चेक करने के लिए यूज़ होता है और ये मेडिकल का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि डॉक्टर्स और नर्सेस के पास में होना बहुत ही आवश्यक है।